بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شیف رامش آپ کی خدمت میں حاضر ہے, آپ کا اپنا دوست, آپ کا اپنا ہوسٹ, آپ کا بلاگر. الحمدللہ جس کام کے سلسلے میں یہاں آئے تھے, یوگانڈا میں ریسٹورنٹس بنانے تھے, ان کی اوپننگ کرانی تھی, سارا سیٹ اپ کرانا تھا. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے, آپ لوگوں کی دعاؤں سے, آپ لوگوں کی چاہت سے ہم نے بخوبی اپنی خدمات کو سر انجام دیا ہے. اور الحمدللہ یہاں پہ جو ایک چیز کی کمی تھی یوگانڈا میں, اسٹریٹ فوڈ کے ٹیسٹ کی کمی تھی, پاکستانی ٹیسٹ کی یہاں پہ جو کمی تھی اس کو ہم نے پورا کیا الحمدللہ. اور آج یہاں پہ تھرڈ ون ریسٹورنٹ کی اوپننگ تھی جو آج اوپن ہو چکا ہے. اس کی مزید ویڈیو, مزید ڈیٹیلز, کیا کیا آج ہم نے بنایا, اوپننگ میں کیا کیا تھا, وہ میں آپ کے ساتھ مزید آگے شیئر کرتا ہوں. At the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance. Now I take my hand, stop with Venom Man on the jukebox, and then we start to dance. Now you're singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I might be crazy, don't mind me, say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come and I'll follow my lead. Come and I'll follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh. Circle all you can eat, fill up your bag while I fill up a plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, how your family is doing okay. We even get in the taxi, kiss in the backseat, tell the driver make the radio play, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I might be crazy, don't mind me, say, boy, let's not talk too much. Love you, push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, I, oh. السلام علیکم. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایکس چیئرمین پاکستان ایسوسی ایشن یوگانڈا کے, ان سے پوچھیں گے کہ آج انہوں نے کھانا ٹیسٹ کیا, کیسا لگا اور کیا ریویو ہے ان کے. ماشاء اللہ جی, بڑا اچھا پیارے گھر میں بیٹھ کے پاکستانی ٹیسٹ ملنے کو ملا ہے, تو الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے.
तो मैं आपको भी अप्रिशिएट करूँगा कि माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपके हाथ में अच्छा टेस्ट दिया हुआ, इसको अल्लाह ताला कंटिन्यू करे और आपके कारोबार में रिजल्ट में बरकत डाले। आमीन। तो बाकी आई अप्रिशिएट टू यू, आप कमें आप आए हैं इधर युगांडा में, तो अल्लाह ताला आपके कारोबार में रिजल्ट में बरकत डाले और माशाल्लाह पर टेस्ट के लिहाज से माशाल्लाह हर चीज़ एक से एक ज़्यादा अच्छी थी। थैंक यू सो मच। और हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं पाकिस्तान सोसाइटी युगांडा के चेयरमैन, उनसे भी हम पूछेंगे कि फूड उनको कैसा लगा और उनके क्या रिव्यू हैं। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा, बहुत मज़ेदार, बहुत जायकेदार, बहुत खुशी हुई है आपने सारा ये खोला है रेस्टोरेंट, अल्लाह ताला आपको बरकत डाले और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़ा आया। और यहाँ पे हमारे पास हमारे साथ मौजूद है कार एसोसिएशन के चेयरमैन, उनसे भी हम पूछेंगे फूड का रिव्यू लेंगे कि उन्हें कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ आज आपके रेस्टोरेंट की ओपनिंग पे। माशाल्लाह जी, आपकी कार्टेसी वेलकमिंग, पहले तो मैं ये अप्रिशिएट करूँगा, कारोबार में ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है कि सबको वेलकम करना जी। उसके बाद जो मैंने सफाई देखी है वो सबसे बेस्ट है। थैंक यू माशाल्लाह। सफाई के बाद अभी खाना टेस्ट किया है और आइटम्स इतनी थी कि मैं सारी टेस्ट नहीं कर सका। थैंक यू। लेकिन मुझे अपनी सेहत से प्यार है इसलिए मैं सारा खा नहीं सका, लेकिन ये है कि माशाल्लाह जो भी चीज़ मैंने खाई है या चखी है वो आउटस्टैंडिंग थी, बहुत डिलीशियस। थैंक यू सो मच। और ये इस चीज़ का सबूत है कि आपका बीट हेल्दी है, आपका किचन साफ़ है और जो स्पाइसेस आपने डाले हैं माशाल्लाह वो बहुत ही जो मयारी हैं, बिल्कुल बिल्कुल हसमें जायका है। तो अब मैं इतना ही कहूँगा कि अल्लाह पाक आपके कारोबार में बरकत करे। आमीन आमीन। और जितने अच्छे भाई हैं आप सब माशाल्लाह, आपने खाना भी बिल्कुल खूब वैसा ही बनाया, बहुत अच्छा। बहुत शुक्रिया। और ये मेरी दुआ है दिल से, अल्लाह पाक आपको कामयाब करे। बहुत और कोशिश करिएगा कि यही टेस्ट मेंटेन रखें इंशाल्लाह, और कस्टमर केयर करें। यहाँ पे हमारे कंपाला में कैफ़े जावाज़ हैं, सोमालियन के रेस्टोरेंट, बिल्कुल उनमें मैंने ये चीज़ें देखी हैं, वो सफाई का और क्वान्टिटी जो है बिल्कुल उसका ख्याल रखते हैं क्वालिटी के साथ साथ, मतलब वो क्लाइंट को इतनी क्वान्टिटी प्रोवाइड करते हैं कि क्लाइंट जो है उस वो असीर हो जाता है, उसकी भूख जो है अच्छे से मिट जाती है। थोड़ा इस चीज़ का ख्याल करें और इंशाल्लाह ताला आपका कारोबार जो है ये चलाएगा। थैंक यू सो मच। आप ज़रा चलते हैं अंदर किचन की तरफ, आपको बाबा जी से भी मिलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि क्या चल रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। छापा मारा है हमने। कैसे हैं आप? ठीक हैं, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। शेफ रिजवान हाजिर हूँ, आज बहुत ही मसरूफ़ दिन था, ये रेस्टोरेंट की ओपनिंग थी अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए बहुत मसरूफ़ थे। आज दो के बाद आज ये तीसरा रेस्टोरेंट था जिसकी हमने ओपनिंग अल्हम्दुलिल्लाह आज कंप्लीट हो गई है। बहुत मसरूफियत है, आप देख रहे होंगे किचन सारा बिखरा पड़ा है। और आज मेन्यू में क्या क्या था? आज मेन्यू में मटन कढ़ाई, चिकन कढ़ाई, वाइट कढ़ाई जो शेफ रामेश ने तैयार की थी, क्लब सैंडविच, ड्रम स्टिक, टिक्का बोटी, मलाई बोटी और ये पिंक टी तैयार हो रही है इंशाल्लाह, ये सब चीज़ जो है ना आज मेन्यू में थी। कल से इंशाल्लाह क्या पैगाम देना चाहेंगे देखने वालों को, क्योंकि आपको भी ये तरक्की ये इज़्ज़त फूड की वजह से मिली, आप देखने वालों को क्या कहना चाहेंगे कि जो फूड का काम करना चाहते हैं ये कुछ करके दिखाना चाहते हैं? कि आप हिम्मत से काम लें, टेंशन ना लिया करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला मदद करने वाला है। आप दिल से जो है ना जो काम भी आप कर रहे हैं, कारोबार आप बिजनेस जो भी स्टार्ट किया हुआ है, आप दिल से करें इंशाल्लाह, घबराया ना करें। जहाँ पे हमारी ज़रूरत है, शेफ रामेश की ज़रूरत है, आप कॉल पे रब्ता करें, हम हाजिर हैं इंशाल्लाह। आपका काम चलेगा, हमें खुशी होगी। मेरा ये पैगाम है नौजवानों के लिए है कि उठें, घर से निकलें और कारोबार करें इंशाल्लाह। मेरे ब्लॉग का एंड भी आप ही कर दें कुछ अच्छे अल्फाज के साथ, किसी शेर के साथ, कोई हिकायत, कोई कहावत। वो मर्द नहीं जो डर जाए हालात के खूनी मंजर से, जिस दौर में जीना मुश्किल हो उस दौर में जीना लाजिम है। मेरा आप तमाम नौजवानों को पैगाम है, उठें, कारोबार करें, टेंशन ना लिया करें, हम आपके साथ हैं। शेफ रामेश ने चैनल बनाया हुआ है बाबा फान आरआरसी के नाम से, काइंडली उसको सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। आपकी मोहब्बतों का, आपकी चाहतों का बेहद शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।